अस्सलाम वालेकुम. इन द कोर्स डाइवर्सिटी ऑफ वैस्कुलर प्लांट्स वी आर स्टडिंग टेरिडोफाइट्स एंड इन टेरिडोफाइट्स टुडेज टॉपिक इज टीरोप्सिडा. टीरोप्सिडा इज एक्चुअली अ सब डिविजन ऑफ वैस्कुलर प्लांट दैट इज नो लॉन्गर इन यूज. इट इंक्लूड्स ऑल फ्लावरिंग प्लांट्स एंड फर्न्स एंड इज डिवाइडेड इंटू फिलिकनी, जिम्नोस्पर्मी एंड एंजियोस्पर्मी. सो वी शैल डिस्कस फिलिकोफाइटा ओवर हेयर. Phylicophyta contains the ferns. This group of pteridophytes is commonly known as ferns. The Pteropsida differs from other classes in possessing raised leaves. Pteropsida से मुराद हम यहाँ पे Phylicophyta ही लेंगे या ferns Phylicini लेंगे. Raised leaves, megaphylls. This is the largest and highly evolved group of pteridophytes and is represented by about 9,000 species which show a wide range of distribution. The Pteropsida are known from as far back as the Devonian period of Paleozoic era. General characters: the sporophytes are usually perennial in nature and differentiated into roots, stems, and spirally arranged leaves. Most of the members grow in moist and shaded habitats, either epiphytically or terrestrially. A few are aquatic. Mostly the rhizomes are short and stout. The leaves are large, so known as megaphylls. Pinnately compound, yani ye compound leaves hote hain aur compound leaves jo hain wo pinna mein divided hote hain aur pinna jo hain further jo hai wo pinnules mein divided hote hain. And described as frond, yani inka jo phir megaphyll hai jo ke pinnately compound hota hai, that is known as a frond. Except Ophioglossum that has simple leaf. The rachis is covered with brown hairs. Those hairs are known as ramenta, and due to those hairs it is known as it has some ferns like Adiantum that has black hairs that is known as a maiden hair fern also. Leaf trace is usually C-shaped with a axial curvature. Young fronds show circinate vernation. Circinate vernation means coiling of leaves except of your glossum. This is a picture showing coiling of leaf. In this, one leaf is uncoiled, this is uncoiled, and this is coiled. Firstly, the leaves are coiled in this form when they originate. Or ये इसकी जो apex है, tip है, उसको protection provide करने के लिए भी होता है. फिर विद द पैसेज ऑफ टाइम ये जो है अनरोल होता है लीफ, और अनरोल होके इस फॉर्म में सीधा हो जाता है. और उसके जो ये इस एक ही फ्रॉन्ट के डिफरेंट पिन्ना हैं, ठीक है, ये इसके पिन्ना डिवाइडेड हैं, तो ये पूरा एक फ्रॉन्ट है. ये भी जो कॉइल्ड है, कॉइल्ड लीफ है, दिस इज़ अ कॉइल्ड फ्रॉन्ट. और ये जो हमें जिनको हम लीफ समझ रहे हैं या एक लेमैन जिनको लीफ समझ सकता है, दिस इज एक्चुअली द पिन्ना. और ये एडियंटम के लीव्स हैं, ठीक है. और ये देखें कि ये इसके अंडर साइड पे हमें सोराई नज़र आ रहे हैं, ये वाइट कलर के हैं, अभी इनिशियल स्टेज पे हैं, ठीक है, फॉल्स इंड्यूसियम के नीचे. द स्टील इन टेरोप्सिडा शोज अ वाइड वैरायटी ऑफ टाइप्स, फॉर एग्जांपल प्रोटो स्टील, साइफोनो स्टील, सोलिनो स्टील, डिक्टियो स्टील एंड पॉलीसाइक्लिक स्टील. Most ferns are homosporous, but a few aquatic members are heterosporous. Sporangia are borne at the tips or at the margin of the pinnule or to the abaxial surface of the fronds. Classification: the types of classification proposed for ferns are as varied as ferns themselves. Below is given the fairly complete and presently most accepted system of classification. According to this division, Phylicophyta, the ferns, is divided into four classes, viz. Primophylicopsida, Eusporangiopsida, Protoleptosporangiopsida and Leptosporangiopsida. As an example of the fern, we are describing Adiantum here. Two species are included in our syllabus. Two genera are included in our syllabus, Adiantum and Marsilia. So firstly we will study Adiantum. Systematic position is division Phylicophyta class Leptosporangiopsida, or some scientists ke according Polypodiopsida bhi hai. Family jo hai wo Pteridaceae hai, Adiantaceae bhi kuch scientists ke according hai. Order
is Polypodialis or Filicalis. Our genus is Edianthem. It has 200 species. This is popularly called maiden hair fern because of the shiny black rachis of the leaves. It is one of the mostly widely distributed genera of the family, growing luxuriantly in both tropical and subtropical regions of the world. It grows ubiquitously wherever nature offers a moist, shaded locality. Some of the common Indian species are given over here. Edianthem capillus vinaris, Edianthem pedatum, Edianthem incisum, Edianthem caudatum, Edianthem venustum, Edianthem lunulatum, Edianthem adgowardii, etc. Species of Edianthem are commonly cultivated in greenhouses because of their attractive foliage. Sporophyte morphology of the plant. ये हमें इसकी sporophyte की picture हम देख सकते हैं. You can see the sorus on the underside of the pinna at the tip. ठीक है, और ये pinnule है. आप देखें कि this is a complete frond. ठीक है, ये एक कम्प्लीट फ्रॉन्ड है. अब इसके अंदर ये एक पिन्ना है और ये दूसरा, और इसी तरह फिर इस पिन्ना के अंदर फर्दर ये 1, 2, 3 पिन्यूल्स हैं. ठीक है, और ये पिटियोल है, पिटियोलेटेड है. ये रैकिस है जो एक्चुअली इसका जो स्टेम है दैट इज़ नोन एज रैकिस. ठीक है, ये बहुत ही डेलिकेट होता है, और ये इसके अंडरग्राउंड राइजोम है. नेक्स्ट इज इंटरनल स्ट्रक्चर. राइजोम अ ट्रांससेक्शन रिवील्स द यूजुअल 3 जोन्स, एपिडर्मस, कॉर्टेक्स एंड स्टील. द आउटलाइन ऑफ द सेक्शन वुड बी वेवी. एपिडर्मस इज सिंगल लेयर्ड इन द सेल्स मे बी थिन वॉल्ड एंड द सेल्स मे बी थिन वॉल्ड एंड थिक वॉल्ड. There is cuticle external to the epidermis. Cortex lies internal to the epidermis. It may be wholly parenchymatous, for example, Edianthem rubellum, or it may have sclerenchyma and parenchyma. ये जो cross sections हैं rhizomes के, इसमें हम देख सकते हैं the outermost layer is cuticle. ठीक है, this is a section of Edianthem rubellum. It has siphonostyle, amphiphloic siphonostyle. After the cuticle there is an epidermis, और इसके ऊपर ये hairs भी हमें नज़र आ रहे हैं. Then ground tissue is present, then outer endodermis, because it has amphiphloic siphonostyle, so it will have outer and inner epidermis. Likewise, outer and inner pericycle, यानी vascular bundle के दोनों तरफ जो है पहले pericycle आएगी, फिर दोनों उसके बाद उनके outer side पे endodermis आएगी. तो हम अगर देखें तो वर्ल्ड में पहले outer epidermis आएगी, फिर outer pericycle आएगी, फिर outer phloem आएगा, फिर xylem आएगा, फिर inner pericycle, और फिर inner phloem आएगा, फिर जो है वो inner endodermis आएगी. तो ये इसकी steel यहाँ पे complete होगी. Center में there will be a pith. ठीक है, then this is Edianthem capillus vernalis. It has dictyostele. में क्या होता है कि there are many meristeles arranged in the form of a ring. ठीक है, it has outer epidermis, it has scales in arising from it. Then there will be a ground tissue, और ground tissue में ये different meristeles हमें नज़र आ रही हैं. ठीक है, हर meristele का जो है structure वो हम देख सकते हैं. There will be a pericycle, then outer phloem, inner side पे इसमें xylem है. xylem जो है वो center में metaxylem है, और outer sides पे उसके दोनों outer sides पे protoxylem है. ठीक है, और इसकी outer layer endodermis होगी, endodermis के अंदर side पे pericycle होगी, then will be phloem, और फिर center में metaxylem, और उसके दोनों edges पे protoxylem होगा. Then there is leaf. The petiole shows an epidermis, parenchymatous cortex and the vascular trace. There is a thick walled hypodermis next to the epidermis. The number of leaf traces entering the leaf varies.
इट इज सिंगल, यानी जो लीफ ट्रेसेस हैं वो सिंगल हो सकती हैं लाइक एडियंटम कॉडेटम एंड अदर्स एंड डबल इन एडियंटम एडियंटम कैपिलस वर्नेरिस विनेरिस. इवन व्हेन देयर आर टू लीफ ट्रेसेस बोथ ऑफ देम यूनाइट फर्दर अप रिजल्टिंग इन अ सिंगल बंडल. द जाइलम इज कनकेव एट द बेस बट ट्राई रेडिएट हायर अप विद थ्री प्रोटोजाइलम ग्रुप्स. जाइलम इज एग्जैक्ट, यू कैन सी हेयर मेटाजाइलम इज इन द सेंटर एंड देयर आर थ्री रेडिएटिंग ब्रांचेस. द टिप ऑफ दीज ब्रांचेज हैव प्रोटोजाइलम्स, ठीक है, और इनके सेंटर में इनके इन बिटवीन जो है ये इस तरह से फ्लोएम एग्जिस्ट करता है एंड द बंडल्स आर सराउंडेड बाय द एंडोडर्मस. द आउटर मोस्ट लेयर ऑफ पिटियोल इज एपिडर्मस, आउटर टू विच इज क्यूटिकल, और उसके बाद दिस इज हाइपोडर्मस, देन कॉर्टेक्स, पेरेन्काइमेटस कॉर्टेक्स, देन देयर विल बी एंडोडर्मस, पेरिसाइकल, प्रोटोजाइलम, मैट, और ये फ्लोएम है, ठीक है, और ये जो सेंटर में मेटाजाइलम है पिथिस एब्सेंट. Then root. The transverse section shows a very prominent piliferous layer, a two-zoned cortex. Piliferous layer, जो epidermal layer of root है, that is known as piliferous layer also. A two-zoned cortex and the central protostele. The piliferous layer has brown-colored cell walls. Cortex has an outer parenchymatous zone and an inner sclerotic zone. Surrounding the stele is a conspicuous endodermis with prominent Casparian thickness. The xylem is exarch and diarch. Phloem completely surrounds the xylem. External to phloem is a single layered pericycle. You can see the structure. Outer layer is of epidermis and then here is outer cortex, then inner cortex of somewhat thick walled sclerenchymatous cells, then this is endodermis, then inner to endodermis is pericycle layer, these are the metaxylems, inki dono sides pe tip pe protoxylem present hai aur ye sides pe phloem ne isko cover kiya hua hai. Then reproduction of sporophyte. Vegetative propagation is brought about by buds produced at the leaf tips. The buds enter the ground when the leaf bends and touches the soil. There they develop into a new individual. वो जो buds हैं वो उसकी leaf tip पे rise होती हैं और leaf जो है जब soil को touch करता है तो वो new plant में develop हो जाता है. This is known as walking habit and this is seen is adiantum in adiantum caudatum. Spore producing organs, jo sexual reproduction hai wo spores ke zariye hoti hai. What are the spore producing organs? They are known as sori, plural or singular is sorus. Sori are born at the distal end of pinni, jo inke upar maine aapko dikhaye the leaflets aap keh le, theek hai, unke distal ends pe जो है स्पोरेंजिया जिसको मैंने कहा था दो आर सोराई. बट द सोराई आर नॉट एग्जैक्टली मार्जिनल, दे आर बॉर्न अ लिटिल बिहाइंड द टिप ऑफ वेन्स. द सोरस बियरिंग मार्जिन ऑफ द लीफ इन कर्ल्स एंड फॉर्म द फॉल्स इंड्यूसियम. इन सम केसेस स्पोरेंजिया मे डिवेलप एट द डिस्टल एंड्स ऑफ वेन्स, फॉर एग्जाम्पल एडियंटम फिलिपेंस. In the sori, paraphysis may also be present in between the sporangia as in adiantum rubellum and adiantum tenarum. So next is development and structure of the sporangium. Here you can see a single layered annulus. This is the structure. Single layered annulus hai aur uska ek side pe jo hai stomium or mouth is present jahan se ye जो है फटेगा डिहाइस होगा और यहाँ से स्पोर्स जो है वो बस्ट होंगे. दिस इज़ मल्टी लेयर्ड स्टॉक,
ठीक है, ये जब स्टोमियम से ओपन अप होता है इसका जो स्पोरेंजियम है, तो ये स्पोर्स इसमें से एस्केप हो जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट इज गैमेटोफाइट ऑफ एडियंटम, स्ट्रक्चर एंड जर्मिनेशन ऑफ स्पोर्स। जब स्पोर्स जर्मिनेट करेंगे तो गैमेटोफाइट विल बी फॉर्म्ड। स्पोर्स आर टेट्राहेड्रल इन शेप, द वॉल इज टू लेयर्ड, एक्साइन इज थिक एंड स्मूथ एंड हैज अ ब्राउनिश टिंच। ऑन फॉलिंग अपॉन अ सूटेबल सबस्ट्रेटम द स्पोर जर्मिनेट्स। द फर्स्ट साइन ऑफ जर्मिनेशन इज द रप्चरिंग ऑफ एक्साइन एंड द प्रोट्रूडिंग आउट ऑफ द जर्म ट्यूब। द जर्म ट्यूब अंडरगोज सेवरल ट्रांसवर्स विजन टू फॉर्म अ शॉर्ट फिलामेंट। द लोअर सेल लाइक दिस, द लोअर सेल फॉर्म्स अ लेटरल राइजोइड। यू कैन सी दिस, द लेटरल राइजोइड। द टर्मिनल सेल बिकम्स एन एपिकल सेल विद थ्री कटिंग फेसेस। इट हैज नाउ थ्री कटिंग फेसेस। बाय द डिवीजन ऑफ द एपिकल सेल स्पेचुलेट प्रोथेलस इज फॉर्म्ड। यू कैन सी एपिकल सेल जो है वो फर्दर डिवीजन के बाद ये इस तरह से एपिकल प्रोथेलस जो है इससे बनती जाती है, और ये जो लोअर सेल है उसकी मजीद डिवीजन से ये राइजोइडल सेल्स बनते जाएंगे, ठीक है। राइजोइड्स जो है वो उसको सबस्ट्रेटम के साथ अटैच करेंगे, और फिर जो एपिकल सेल्स हैं वहाँ से ये एपिकल नॉच बनेगी, और इस नॉच के करीब जो है यहाँ पे आर्चिगोनिया एंड एंथ्रीडिया विल बी फॉर्म्ड। तो दिस इज अ मेच्योर गैमेटोफाइट। नेक्स्ट इज रिप्रोडक्शन ऑफ गैमेटोफाइट। द प्रोथेलाई आर मोनोएशियस, यानी मेल फीमेल सेक्स ऑर्गन्स बोथ आर प्रेजेंट ऑन द सेम थैलस। एंड थ्री डी आर फाउंड इन बिटवीन द राइजोइड्स टूवर्ड्स द वेंट्रल सर्फेस। आर्चिगोनी आर फाउंड नियर द ग्रोइंग पॉइंट टूवर्ड्स द वेंट्रल सर्फेस। जो नॉच है दैट इज द ग्रोइंग पॉइंट, यहाँ पे आर्चिगोनिया फॉर्म होंगे, और ये जो राइजोइड्स हैं इनके बिटवीन इन बिटवीन जो है वो एंथ्रेडिया एग्जिस्ट करेंगे। देन एम्ब्रियोजनी, द फर्स्ट डिवीजन ऑफ जाइगोट इज वर्टिकल। उसमें जो एंथ्रीडिया आर्चिगोनिया बनेंगे वो फिर डेफिनेटली एंथ्रीडिया से एंथ्रियोजॉइड्स बनेंगे। आर्चिगोनिया में एग सेल होगा और एंथ्रियोजॉइड्स विल गो टू द एग टू फर्टिलाइज, एंड फर्टिलाइज्ड एग इज नोन एज जाइगोट। द फर्स्ट डिवीजन ऑफ द जाइगोट इज वर्टिकल, यू कैन सी हियर, ठीक है। दिस इज अ जाइगोट, ठीक है, और ये गैमेटोफाइट के अंदर ही ये जाइगोट बना है आर्चिगोनियम के अंदर, और फर्स्ट डिवीजन इन इट इज दिस वर्टिकल डिवीजन, और फिर ये इसकी मजीद डिवीजन होंगी। तो ये स्टेम एक साइड जो है ये स्टेम में डिवेलप होगी। देर विल बी रूट इनिशियल्स, हेयर इज द शूट एपेक्स एंड दीज आर द लीफ इनिशियल्स। क्रोमोसोम नंबर जो है इसमें 60 होता है, अदरवाइज पॉलीप्लाइडी ऑल्सो एग्जिस्ट इन एडियंटम। हेयर इज द लाइफ साइकिल ऑफ एडियंटम, यू कैन सी द स्पोरोफाइट डोमिनेंट प्लांट बॉडी हेयर। दिस इज सिरसिनेट वर्नेशन, जो फर्स्ट लीफ है वो इस तरह से कॉइल्ड होता है और फिर ऐसा ऐसा ये अनकॉइल होता है, ठीक है। दिस इज अ कम्प्लीट फ्रॉन्ड और लीफ, और फिर इसके अंदर ये पिन्ना और पिन्यूल्स हैं, ठीक है। इनके ये मार्जिन्स पे अंडर साइड पे यहाँ पे सोराई डिवेलप होते हैं, ठीक है। ये आप देख सकते हैं, ये एक लीफ का की टिप दिखाई हुई है, उसकी टिप में आप देखें कि ये सोरस है, ठीक है, और उसके अंदर ये डिफरेंट स्पोरेंजियम हैं, 1, 2, 3, 4 हमें यहाँ पे नज़र आ रहे हैं, इससे भी ज़्यादा होते हैं, ठीक है। ये उसका मार्जिन जो है वो अंडर अंदर वाली साइड पे फोल्ड हुआ हुआ है, एंड इट इज़ फॉर्म्ड, इट इज़ फॉर्मिंग अ फॉल्स एंडियोसियम, और इसकी ये जो स्पोरेंजियम की डिहाइसेंस होगी तो स्ट्रोमियम के थ्रू ये स्पोर्स बस्ट हो स्केप होंगे, और दिस इज स्ट्रक्चर ऑफ स्पोर। एग्जाइन आउटर वॉल जो इसकी थिक है, ठीक है, और इंटरनल वॉल विल बी थिन। स्पोर्स जो है ये जर्मिनेट होंगे लाइक दिस, राइजोइड विल बी फॉर्म्ड एंड देन प्रोटोनीमा विल बी फॉर्म्ड। फिर ये प्रोटोनीमा जो है ये गैमेटोफाइट के ये वाले ग्रीन पार्ट्स बनाएगा, राइजोइड्स जो है ये इसके अंडर साइड पे हैं जो इसको सबस्ट्रेटम के साथ अटैच करेंगे। राइजोइड्स के बीच में एंथ्रीडिया फॉर्मेशन होगी, और यहाँ ये जो एपिकल नॉच है ग्रोइंग एरिया है इसके इर्द गिर्द यहाँ पे आर्चिगोनियम फॉर्म होंगे,
ठीक है, और ये फिर एंथेरिडियम के अंदर एंथेरोजॉइड्स जो के रिलीज होंगे, और याचुगोनियम के अंदर एग सेल है, इसको आके एंथेरोजॉइड्स फर्टिलाइज करेंगे एंड देर विल बी अ जाइगोट उसकी कटिंग्स के बाद। फिर ये जो है वो स्पोरोफाइट फॉर्मेशन स्टार्ट हो जाएगी। स्पोरोफाइट विल इनिशियली बी डिपेंडेंट ऑन दिस गेमेटोफाइट, और जैसे ही इसके ग्रीन लीव्स अराइज होने शुरू होंगे इट विल बी इंडिपेंडेंट, ठीक है। और फिर इसके ये अपने जो ये इसका क्रीपिंग राइजोम है, और ये इसके रैकीज और उसके ऊपर इसके फ्रॉन्ट्स हैं। सो नेक्स्ट प्लांट इज मार्सीलिया। इन दिस टॉपिक क्लासिफिकेशन ऑफ मार्सीलिया इज डिवीजन टीरोफाइटा क्लास लेप्टोस्पोरन जियोप्सिडा और टीरोप्सिडा ऑर्डर मार्सीलिएलिस फैमिली मार्सीलिएसी एंड जीनस इज मार्सीलिया। इट कंप्राइज अबाउट 58 लिविंग स्पीशीज। द जीनस इज वर्ल्ड वाइड इन डिस्ट्रीब्यूशन एंड इज वेरी कॉमन इन वार्मर पार्ट्स ऑफ द वर्ल्ड। द स्पीशीज ऑफ मार्सीलिया आर एक्वाटिक और एम्फीबियस प्लांट्स। दे ग्रो ईदर कम्प्लीटली सबमर्ड इन वाटर और पार्टली और होली आउट ऑफ वाटर विद देयर रूट्स एम्बेडेड इन द मडी सॉयल। ये अक्सर जो खालों में पानी आ रहा होता है खेतों में फसलों में लगने के लिए, उसमें मार्सीलिया के प्लांट्स स्विम करते हुए, इसका जब ग्रोइंग सीजन होता है तो ये उसमें स्विम करते हुए आ रहे होते हैं और मिलते हैं। यू कैन कलेक्ट फ्रॉम देयर। इन इंडिया ओनली 9 लिविंग स्पीशीज आर फाउंड टू अकर। द कॉमन इंडियन स्पीशीज आर मार्सीलिया क्वाड्रीफोलिया, मार्सीलिया एजिप्शिया, मार्सीलिया कोरोमंडेलिका एंड मार्सीलिया ब्रैकिपस, मार्सीलिया कंडेंसिटा एट्सेट्रा। स्ट्रक्चर ऑफ स्पोरोफाइट। एक्सटर्नल स्ट्रक्चर, फर्स्टली द स्पोरोफाइट दैट इज द प्लांट बॉडी इज वेल डिफ्रेंशिएटेड इंटू स्टेम्स लीव्स एंड रूट्स। स्टेम कंसिस्ट ऑफ एन इलोंगेटेड स्टोलन लाइक राइजोम विद डिस्टिंक्ट नोड्स एंड इंटरनोड्स। राइजोम ग्रोज ईदर ऑन द सर्फेस ऑफ द सॉइल और स्लाइटली एम्बेडेड इन द मडी सॉइल। द स्टेम इज फ्रीली ब्रांच्ड। दिस इज द स्पोरोफाइट प्लांट बॉडी ऑफ मार्सीलिया शोइंग स्पोरोकार्प राइजोम लीव्स एंड रूट्स। दिस इज अ स्पोरोकार्प, ठीक है, और यू कैन सी दिस इज द राइजोम क्रीपिंग राइजोम। इट हैज रूट्स एंड दीज आर द यंग लीव्स, दीज आर द यंग सिरसिनेट लीव्स जो कॉइल्ड हैं, और ये अनकॉइल होंगे तो ये इस तरह इसका यंग लीव बनेगा। मज़ीद इसकी डिविजन्स होती जाएंगी तो ये इस तरह से पिन्ना और पिन्यूल्स में डिवाइड होता जाएगा। दीज आर द लीफलेट्स जो कि इसके पिन्ना कहलाते हैं, ठीक है। सो दिस इज़ अ कम्प्लीट लीव और दिस इज़ अ पिटियोल। एंड नेक्स्ट इज लीव्स। लीव्स आर लॉन्ग पिटियोलेटेड एंड कंपाउंड। हमने देखा है पिटियोल्स जो हैं वो उनकी काफ़ी लंबी लंबी हैं, ये देखें, ठीक है। लीव्स आर लॉन्ग पिटियोलेटेड एंड कंपाउंड डिवेलपिंग एट द नोड्स। दे आर अरेंज अल्टरनेटली इन टू रोज अलॉन्ग द अपर साइड ऑफ द राइजोम। पिटियोल ऑफ ईच लीफ बियर्स फोर टर्मिनल लीफलेट्स विच आर अपेरेंटली क्वाड्रीफोलिएट। द वेन्स ऑफ द लीफलेट्स आर डाइकॉटमसली ब्रांच्ड। ये लीव्स आप देखें टू रोज में यहाँ से राइज हो रहे हैं, एक एक साइड से और दूसरा उसके राइजोम के दूसरी साइड से। रूट्स अराइज फ्रॉम द अंडर साइड ऑफ द स्टेम एट द नोड्स। द रूट्स आर अनब्रांच्ड एडवेंटिशियस टाइप एंड अराइज इन वन और टू क्लस्टर्स। देन इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ द स्टेम। द स्टेम और दैट इज एक्चुअली राइजोम शोज द फॉलोइंग स्ट्रक्चर, क्योंकि इसका क्रीपिंग अंडरग्राउंड स्टेम है, राइजोम है, इसमें अबव ग्राउंड इरेक्ट स्टेम नहीं है। एपिडर्मस इज सिंगल लेयर्ड एंड लैक्स स्टोमेटा, क्योंकि ये राइजोम है। कॉर्टेक्स इज डिफरेंशिएटेड इनटू थ्री रीजन्स। आउटर रीजन कंपोज्ड ऑफ पेरेन्काइमेटस सेल्स हैविंग एयर स्पेसिस विद लार्ज रेडिएटिंग एयर स्पेसिस। द एयर स्पेसिस आर ट्रांसवर्स्ड बाय सिंगल रोज ऑफ सेल्स दैट इज द मिडल रीजन कम्पोज ऑफ थिक वॉल्ड स्क्लेरेन्काइमेटस सेल्स एंड सी इज द इनर मोस्ट रीजन कम्पोज ऑफ थिन वॉल्ड पेरेन्काइमेटस सेल्स कंटेनिंग स्टार्च। देन स्टील इज एक्टिनोस्टीलिक टाइप दैट इज बाउंडेड ऑन बोथ आउटर एंड इनर साइड्स बाय सिंगल रो ऑफ एंडोडर्मिस। इट कंसिस्ट ऑफ अ रिंग ऑफ सिंगल रो ऑफ जाइलम वेसल बाउंडेड ऑन बोथ साइड्स बाय फ्लोएम सेल्स। पिथ इज सेंटर मोस्ट पोर्शन ऑफ द स्टेम एंड द पिथ इज जनरली पेरेन्काइमेटस बट बिकम स
sclerotic in the species growing in dry or wet soils. Here is its structure, TS of rhizome. This one, you can see this is the outer epidermis. Next, this is the parenchyma having air spaces. First layer, first part. Then this is the second cortical sclerenchyma in the cortex region. Okay. Then this is the third region in the cortex, that is again parenchymatous. Then this is endodermis or phir, outer endodermis or outer pericycle. And then this is the outer side is outer this is the metaxylem, ye jo large hame sclerenchymatous cells nazar aa rahe hain. And this is the protoxylem, theek hai. और उसके अंदर फिर ये फ्लोएम प्रेजेंट है, इनर फ्लोएम, आउटर साइड पे आउटर फ्लोएम है जाइलम के. ये जो जाइलम की एक हमें रिंग नज़र आ रही है, इसके आउटर साइड पे आउटर फ्लोएम है, इसके इनर साइड पे इनर फ्लोएम है, ठीक है. और सेंटर में ये पिथ है जो कि इस वक्त इस डायग्राम में हमें स्क्लेरेनकाइमेटस नज़र आ रही है, ठीक है. इसका मतलब है कि ये ड्राई रीजन के किसी मार्सिलिया प्लांट का के राइजोम का जो है वो टी एस है, ठीक है. अब यहीं पर हम रूट को भी देख लेते हैं. This is TS of root. It has outer epidermis, then hypodermis having air cavities, and these are crossed by the septum. Septum जो है इन air cavities को divide किए हुए है, ठीक है. उसके बाद ये फिर इसका inner cortex है जो कि parenchymatous है. Then here is endodermis, and inner to it is pericycle. दिस इज सेंट्रल जाइलम, मेटाजाइलम. इसके आउटर साइड पे प्रोटोजाइलम है और दोनों साइड पे इसके फ्लोएम इसको सराउंड किए हुए है. देन इज रिप्रोडक्शन. स्पोरोफाइट ऑफ मार्सिलिया रिप्रोड्यूसेस बाय बोथ वेजिटेटिव मीन्स एंड स्पोर्स. वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन इन मार्सिलिया हिर्ज्योटा. अ स्पेशल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स नोन एज ट्यूबर्स आर डिवेलप फ्रॉम द प्लांट बॉडी. दे रिमेन वायबल ड्यूरिंग अनफेवरेबल कंडीशन एंड ईच जर्मिनेट्स इन टू अ न्यू प्लांट अंडर फेवरेबल कंडीशन. देन स्पोर फॉर्मेशन सेकेंड मैथड. मार्सिलिया इज हेट्रोस्पोरस. टू टाइप्स ऑफ स्पोर्स, माइक्रो एंड मेगा स्पोर्स, डिवेलप विद इन देयर रिस्पेक्टिव स्पोरेंजिया. माइक्रो एंड मेगा स्पोरेंजिया. दीज स्पोरेंजिया आर बॉर्न विद इन द स्पेशलाइज रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर नोन एज स्पोरोकार्प. स्पोरोकार्प्स आर बायस्पोरेंजिएट. टू टाइप्स के इसमें स्पोर्स हैं. दे कंटेन बोथ माइक्रो एंड मेगा स्पोरेंजिया. द स्पोरोकार्प्स आर बोर्न इधर सिंगली और इन क्लस्टर ऑन शॉर्ट लेटरल ब्रांचेज ऑफ द पेटियोल नोन एज पेडिसल्स. ऊपर मैंने आपको दिखाया है स्पोरोकार्प भी राइजोम से अराइज हो रहा हुआ. यंग स्पोरोकार्प्स आर सॉफ्ट ग्रीन एंड कवर्ड विद हेयर्स. मेच्योर स्पोरोकार्प्स आर बोर्न और डार्क ब्राउन और डार्क ब्राउन इन कलर. हार्ड एंड नट लाइक. यू कैन सी दिस, दीज आर द स्पोरोकार्प्स एंड दीज आर पेटियोलेटेड. माइक्रो एंड मेगास्पोरेंजिया आर मोर और लेस ग्लोबोस, लॉन्ग एंड शॉर्ट स्टाक रिस्पेक्टिवली. बोथ स्पोरेंजिया आर प्रोवाइडेड विद सिंगल लेयर्स ऑफ जैकेट सेल्स विदाउट एन्यूलस. विद इन द जैकेट लेयर टू टू थ्री लेयर्स ऑफ स्पोरोजीनस सेल्स आर प्रेजेंट. विद इन द माइक्रोस्पोरेंजियम 16 माइक्रोस्पोर मदर सेल्स आर डिवेलप्ड फ्रॉम द स्पोरोजीनस सेल्स. ऑल द माइक्रोस्पोर मदर सेल्स बाई टू सक्सेसिव डिवीजन फॉर्म 64 माइक्रोस्पोर्स. In case of megasporangium, all the megaspore mother cells develop from the sporogenous cells, disintegrate except the one remains functional megaspore mother cell that will give rise to 4 megaspores by meiosis. Here is section cutting of a sporocarp in horizontal plane. This is the section cutting of sporocarp in horizontal plane. This is a sporocarp, ठीक है. And this is the section of sporocarp
सेम स्पोरोकार्प शोइंग डिटेल स्ट्रक्चर. ये जो उसको हॉरिजेंटल प्लेन में काटा है उसको इस तरह लॉन्गिट्यूडनली प्लेस करके दिखाया गया है. दिस इज़ द एपिडर्मस, देन दिस इज़ अ जिलेटिनस रिंग, और उसके बाद दिस इज़ द एंडियोसियम. ठीक है, एंडियोसियम के अंदर ये सोरस है. ठीक है, दिस इज़ द माइक्रोस्पोरेंजियम. ये हर सोरस में हमें नज़र आ रहा है, दो छोटे जो हैं वो नज़र आ रहे हैं माइक्रोस्पोरेंजियम हैं, और एक जो बड़ा वाला है दिस इज़ मेगास्पोरेंजियम. ठीक हो गया. तो इस तरह से ये राइज होते हैं हर सोरस के अंदर. इसमें बहुत सारे ये सोराई हमें नज़र आ रहे हैं, और हर सोरस के अंदर माइक्रो एंड मेगास्पोरेंजियम एग्जिस्ट करते हैं, डिवेलप होते हैं. देन स्ट्रक्चर ऑफ गैमेटोफाइट. Both the types of spores are liberated from their respective sporangia when the walls of sporangia and induca undergo gelatinization. Germination of microspore and megaspore start as soon as they come in contact with water, resulting in the starting of gametophytic phase of life cycle. चूँकि micro and megaspores अलग अलग ही जो है वो जर्मिनेट करेंगे, तो वो मेल माइक्रोस्कोप जो है वो मेल गैमेटोफाइट बनाएंगे, मेगास्पोर जो है वो फीमेल गैमेटोफाइट में उसकी डेवलपमेंट करेंगे. एंड देन देयर विल बी आर्चिगोनियम एंड एंथ्रीडियम इन मेगा एंड माइक्रोस्पोर्स रिस्पेक्टिवली. एंड द Entherozoids from the Enthridium will fertilize the egg in the Archegonium, and it takes place when the sperm swims towards the Archegonium, and only one sperm enters through the neck and fuses with egg. As a result of fusion, diploid zygote is formed. As soon as the zygote is formed, it develops into diploid sporophytic generation. That is the dominant generation. You can see the different stages of development of female gametophyte in this diagram, and this is the development process of male gametophyte. ठीक है, ये spore जो है उसकी microspore जो है उसकी germination होगी. Apical cell will be divided into टू सेल्स. ये न्यूक्लियस जो है वो डिवाइड होगा एपिकल सेल और प्रोथेलियल सेल में. देन एपिकल सेल विल बी डिवाइडेड इनटू एंथ्रीडियल इनिशियल्स, और ये एंथ्रीडियल इनिशियल्स जो हैं ये फिर स्पर्मेटोजिनस सेल्स में डिवाइड हो जाएंगे, और स्पर्मेटोजिनस सेल्स जो हैं ये फिर बहुत सारे स्पर्म मदर सेल्स तकरीबन 64 बनाएंगे, और फिर उसके बाद यहाँ पे एंड्रोसाइट्स बनेंगे. दिस इज अ मैच्योर स्पर्म हैविंग फ्लैजेला, और ये स्विम करेगा और जाएगा टूवर्ड्स द एग. दिस इज द डिवेलपमेंट ऑफ फीमेल गैमेटोफाइट फ्रॉम द मेगास्पोर मेगास्पोर, और ये मेगास्पोर वॉल है. ठीक है, इसके अंदर स्टार्च ग्रेन्स हैं, न्यूक्लियस है, एपिकल पेपिला है, एंड दिस विल बी डिवाइडेड. न्यूक्लियस डिवाइड होगा और एपिकल सेल और बेसल सेल में डिवाइड हो जाएगा. ये जो है वो इसमें आर्चिगोनियम बनेगी. आर्चिगोनियम में ये इनर सेल जो है ये एग सेल बनाएगा, और ऊपर नेक निशल्स जो हैं वो नेक सेल्स बनाएंगे. यहाँ पे स्पर्म इसको फर्टिलाइज करेगा एग को, और उसके बाद ये यंग स्पोरोफाइट जो है ये बनना शुरू हो जाएगा. यंग स्पोरोफाइट में आप देख सकते हैं मेगास्पोर वॉल के अंदर ही ये मेगास्पोर जर्मिनेट करना शुरू करेगा जो जाइगोट है, और ये राइजोइड्स बनेंगे. ये रूट इनिशियल्स हैं, दिस विल फॉर्म द रूट्स. दिस इज स्टेम, दिस विल फॉर्म द स्टेम, और ये फर्स्ट लीव यहाँ से अराइज होगा. कैलिप्ट्रा है, ठीक है, मिसलेजिनस एनवेलप इसके इर्द गिर्द है. देन देयर इज लाइफ साइकिल ऑफ मार्सीलिया. यू कैन सी दिस इज स्पोरोफाइट ऑफ मार्सीलिया. इसमें ये स्पोरोकार्प्स आपको नज़र आ रहे हैं एट द बेस. ठीक है, दिस इज अ स्पोरोकार्प्स. स्पोरोकार्प्स में से ये आपको माइक्रोस्पोरेंजियम और ये मेगास्पोरेंजियम दोनों नज़र आ रहे हैं. ठीक है, मेगास्पोरेंजियम विल फॉर्म मेगास्पोर मदर सेल्स, एंड माइक्रोस्पोरेंजियम जो है वो माइक्रोस्पोर मदर सेल्स बनाएगा. इनकी मियोसिस होगी, माइक्रोस्पोर टेट्राहेड बनेगी, मेगास्पोर टेट्राहेड बनेगी. माइक्रोस्पोर जो है इट विल फॉर्म यंग माइक्रोस्पोरेंजियम एंड मैच्योर माइक्रोस्पोरेंजियम, और उसमें से एंथीरोजॉइड्स बनेंगे. इसी तरह से मेगास्पोर टेट्राहेड जो है उसमें से मेगास्पोर एक जो है वो आगे जाएगा और मैच्योर मेगा गैमेटोफाइट गैमेटोफाइट बनेगी, और वो मैच्योर हो जाएगी, और फिर उसमें एग बनेगा, और दैट एग विल बी फर्टिलाइज बाय द एंथीरोजॉइड, और फिर सिनगैमी होगी, और जाइगोट विल बी फॉर्म्ड, एंड दिस विल
be developed into a young embryo, and then this is the advanced stage of embryo, or you can say the initial stage of sporophyte generation. And this is the now schematic life cycle, जिसमें आप वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन भी देख सकते हैं, फ्रेगमेंटेशन ऑफ राइजोम और ट्यूबर्स के जरिए होती है, और बाकी ये इसका जो है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का साइकिल है. ठीक है, इसमें 2n जनरेशन और 1n जनरेशन भी मार्क की हुई हैं. दिस इज़ ऑल अबाउट टुडेज टॉपिक, एंड हेयर इज़ द एंड ऑफ योर सिलेबस ऑफ मिड. नाउ गेट रेडी फॉर द मिड्स एंड बेस्ट ऑफ लक. अल्लाह हाफिज़.